CMF फ़ोन 1 है या कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप कैमरा शटर साउंड टर्न ऑफ कैसे कर सकते हैं। कैमरा से फ़ोटो क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं साउंड आ रहा है। तो इस टाइप से अगर साउंड आ रहा है तो इसके लिए आप जाएँगे 3 डॉट पे, सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। कैमरा शटर साउंड को बंद कर देंगे यहाँ से। इसी के साथ-साथ आपको और भी ऑप्शंस मिल जाएँगे। आप चाहो तो उनको भी बंद कर सकते हैं, लेकिन कैमरा शटर साउंड बंद करके मैं बैक कर लूँगी। अब यहाँ पे आप फ़ोटो क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कोई भी साउंड ही नहीं आ रहा है। साइलेंट तरीके से फ़ोटो क्लिक हो रही है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे कैमरा शटर साउंड बंद कर देंगे। लेकिन अगर यहाँ पे टच का वाइब्रेशन आ रहा है, तो टच वाइब्रेशन अलग की बात होती है। और दूसरी बात कि अगर कैमरा शटर साउंड आपने एक बार बंद कर दिया और कभी कैमरा रीसेट किया, तो वो दोबारा ऑन हो जाता है। तो कैमरा रीसेट करने के बाद दोबारा से आप ऑफ कर सकते हैं कैमरा शटर साउंड, तो वो ऑफ हो जाएगा। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। वीडियो पसंद आए लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।